आज से 4 साल पहले 5 साल पहले जब मैंने यूट्यूब पे वीडियोस डालने शुरू करे थे तो मेरा ना एक बड़ा सीधा सा फंडा होता था। मैं अपने किचन का नाम रखा था के किचन और मैं उसको बड़े स्ट्रेट अवे इंट्रोड्यूस करता था, फटाफट बोल के आउट स्ट्रेट ऑन टू द रेसिपी, ज़्यादा कोई बातचीत नहीं, झटपट रेसिपी एंड डन। आज वैसे करता हूँ, दिखाता हूँ मैं कैसे करता था। हाय, मैं हूँ शेफ कुणाल कपूर एंड वेलकम टू माय किचन, द के किचन। उसके बाद टिंग डिंग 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 म्यूजिक, उसके ऊपर वो शॉट्स ऑफ द डिश जो हम आज बनाने वाले, और जैसे ही वहाँ से वापस आते थे आई वुड बी लाइक, और आज के किचन में हम बनाने वाले हैं जामुन का शरबत, यानी कि काला खट्टा। चलिए शुरू करते हैं। एंड दैट्स अबाउट इट। बातचीत कम, काम ज़्यादा। लेकिन ओवर द पीरियड ऑफ टाइम मुझे समझ आई है कि लोगों को बातचीत बहुत पसंद है। वो चाहते हैं कि शेफ़ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करिए, अपने बारे में कुछ बताइए, या जिस रेसिपी के बारे में या जिस रेसिपी को हम बना रहे हैं उसके बारे में, इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताइए। तो चलिए बातचीत भी करते रहते, काम भी हो जाएगा। हाँ, मेरा पानी। सो आज जामुन के शरबत के लिए या फिर काला खट्टा बनाने के लिए हम ले रहे हैं ताज़े जामुन, अच्छे से धुले हुए, और उसमें डाला है पानी। रॉकेट साइंस तो है नहीं। इसके अंदर जो काला खट्टा बनाने के लिए हम डालेंगे चीनी। चीनी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा होती है, आप चाहें तो उससे कंट्रोल कर सकते हैं। इसी में जाएगा नमक, अभी हल्का सा टुवर्ड्स द एंड इसको हम एडजस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, और ये है भुना हुआ और साथ ही कुटा हुआ जीरा। ये इंपॉर्टेंट है। एक बात तो पक्की है, तय है, कि जिस किसी ने भी जामुन पहली दफ़ा खाया था उसने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐसा इसका टेस्ट या फ्लेवर निकलेगा। मतलब मुंह को एकदम से ड्राई कर देता है, एकदम ज़बान को सुकोड़ देता है। और मुझे याद है जब पहली दफ़ा मैं छोटा बच्चा था और घर पर जामुन आए थे तो बड़ा टेम्पटिंग सा फ्रूट लगा था, तो मैंने तो मुट्ठी भर ली, छोटी छोटी मुट्ठियाँ भर के मुंह में डाला है ना, लाइक ओ गॉड, ये क्या खा लिया मैंने। एंड आई वाज लाइक नो नो नो। तो कई साल तक मैं जामुन से भागता रहा। आई थिंक इट्स अ फ्लेवर जो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, जैसे आप मैच्योर होते हैं, आपके खाने के तौर तरीके मैच्योर होते हैं, आपको एप्रिसिएशन आती है इस फ्रूट की। लुक एट दिस, कैसे इसकी जो स्किन है वो रप्चर हो गई है और अंदर का जो फ्लैश है उसका कलर बाहर आ रहा है। एट द सेम टाइम वो जो गूदा है वो डिसइंटीग्रेट होके जो पानी है उसे थिक करेगा। ब्यूटीफुल। अब क्या करेंगे, एक पोटैटो मैशर की मदद से या फिर आप करछी की मदद से इसे जेंटली प्रेस करिए। होगा क्या, इसका जो पल्प है वो सीड से अलग हो जाएगा, ये जल्दी मैशी होगा। इट विल जस्ट इंक्रीज दैट, फास्ट द कुकिंग प्रोसेस एक्चुअली। देयर यू गो, ब्रिलियंट। ये बिल्कुल वो जैसे होती है ना रेड वाइन, बिल्कुल रेड वाइन की तरह लग रहा है। और अब आप इसका रंग देखिएगा, बहुत ही बढ़िया, लाइक आई सेड वाइन कलर या जामनी रंग। एक्चुअली जामुन से तो जामनी रंग बना है, वाइन कलर क्यों बोल रहा हूँ, जामनी रंग बोलना चाहिए। वाह, लुक एट दैट ब्यूटीफुल नाइस कलर, ऑसम। ये पोटैटो मैशर से इसका जूस निकालने के लिए ध्यान रहे कि सीड जहाँ तक हो सके वो टूटे ना, उसमें हल्की सी कड़वाहट रहती है जो हम नहीं चाहते हमारे काला खट्टा शरबत के अंदर आए। नाइस, परफेक्ट। आई मीन जस्ट लुक एट दैट, बढ़िया जामुनी रंग, और इसकी महक भी बढ़िया है। और जिन जिन लोगों को जामुन खाना पसंद नहीं है उनको ये बहुत पसंद आएगा, क्योंकि इसकी जो ड्राइनेस है वो हम ऑफसेट कर चुके हैं चीनी डालकर, और बाकी बचा नींबू, वो जब ये ठंडा होगा तब डालेंगे। ब्यूटीफुल कलर, कंप्लीटली ठंडा हो चुका है ये। इसमें अब जाएगा नींबू का रस। ऑनेस्टली
नींबू का जो रस है, क्वांटिटी मैं मेंशन कर दूंगा, लेकिन आपको डिसाइड करना है कि कितना खट्टा या कम खट्टा चाहिए। यू कैन अकॉर्डिंगली एडजस्ट। ये रहा, ऑसम। काला, खट्टा, ज़रा सा तीखा, काली मिर्च की वजह से। ऑसम। चलिए इसे अब हम सर्व करते हैं। और हमारा काला खट्टा शरबत डन। चलिए जानते हैं जामुन के बारे में कुछ जानकारी। जामुन को कहते हैं जावा प्लम या फिर मलाबार प्लम के नाम से भी जाना जाता है। ये एक बहुत ही ज़्यादा हेल्दी फ्रूट है और ये देन है दुनिया को हिंदुस्तान की। विच मीन्स जामुन इज़ नेटिव टू इंडिया, विच मीन्स जामुन हिंदुस्तान में ही पहली दफ़ा उगाया गया था। जामुन को खरीदते वक्त कुछ बातों का आपको खास ध्यान रखना है, जैसे उसके ऊपर पंचर होल्स ना हो, क्योंकि कई बार होता है कीड़े उसे इन्फेस्ट कर देते हैं। एट द सेम टाइम जहाँ से स्टेम निकल रही होती है वहाँ पर सॉफ्ट या मशी नहीं होना चाहिए। एट द सेम टाइम वहाँ पर क्रैक्स नहीं होने चाहिए। जामुन की स्किन स्मूथ होनी चाहिए, कहीं पे भी वो थोड़ी सी झुलसी हुई है या फिर थोड़े से इसमें थोड़ी सी सिलवटें आई हुई हैं, उससे ना खरीदें। एक बार आप जामुन खरीद लेते हैं, ठंडे पानी में उसे धोने के बाद कपड़े से हल्के हाथ से पोंछकर आप उसे फ्रिज में रखें। जामुन खाने के बाद मुंह में ड्राइनेस होती है, वो इसलिए होती है क्योंकि जामुन एक एस्ट्रिंजेंट फ्रूट है, यानी कि ये स्किन को सुकोड़ता है। जामुन का जो एस्ट्रिंजेंट हमें सेंसेशन आती है, ये ना ही टेस्ट है ना ही फ्लेवर है, ये सिर्फ एक सेंसरी नोट है। जामुन का जो असली स्वाद होता है वो हल्का खट्टा या फिर थोड़ी मिठास की तरफ होता है। जामुन असिस्ट करता है डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए, स्किन के लिए हेल्दी होता है और इसका एक ओवरऑल कूलिंग इफेक्ट होता है हमारी बॉडी के ऊपर। जामुन को अलग अलग तरीके से आप सर्व कर सकते हैं। जामुन के साथ आप उसका शरबत बना सकते हैं, सॉस बना सकते हैं, उसकी जैम भी बना सकते हैं। और हाँ, जामुन खाने के एकदम बाद पानी नहीं पिया जाता। ऐसा करेंगे तो हो सकता है कि आपका पेट थोड़ा सा ढीला पड़ जाए। हाँ भाई साहब, रोल कर लो। और क्या, चाय वाय पी के करोगे? करें सर? क्लैप चाहिए।